हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोग कैसे हैं? होप करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फ्रंट हेयर स्टाइल, जो बच्चों पर बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, बहुत क्यूट लगेगी हेयर स्टाइल और बहुत ही इजी है बनाना। इजी तरीके से बताने की कोशिश करूँगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन बटन भी हिट कर दीजिएगा। तो चलिए करते हैं हेयर स्टाइल स्टार्ट। सबसे पहले बालों को सुलझा लीजिए और फिर हमें सेंटर पार्टीशन करनी है। कोई भी फ्रंट हेयर स्टाइल के लिए हमें सेंटर पार्टीशन करके ईयर टू ईयर पार्टीशन करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स, और ये भी क्लीन तरीके से। तो ये हमने सेंटर पार्टीशन कर ली है और ईयर टू ईयर पार्टीशन कर ली है। इसके बाद हम फ्रंट हेयर स्टाइल की तरफ चलेंगे। पीछे से बाल सिक्योर करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये आगे परेशान करेंगे आपको हेयर स्टाइलिंग में। तो हमें सबसे पहले हम बना रहे हैं हाफ फ्रेंच, और हमें सिंपल ब्रिड बनानी है। पहले ये सिंपल ब्रिड बनानी है, उसके बाद हमें धीरे धीरे एक एक थोड़े थोड़े स्ट्रोक लेकर उसे क्लीन कर करके बढ़ानी है ये ब्रिड। एक ही साइड से लेंगे हम बालों को, और हमारा जो होल्ड होता है थंब का वो बहुत टाइटली होना चाहिए। हमें लूज़ बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है अपने हाथ को, और स्कैल्प से उठाना भी नहीं है। और ये ब्रीड पूरी कंप्लीट करनी है नीचे तक। इसी तरीके से हमें दूसरी तरफ भी ब्रीड बनानी है। उसके बाद हमें सिक्योर कर देनी है टिक टैक क्लिप से इन जो ब्रीड है दोनों को। हमें हॉरिजेंटली लगानी है ये क्लिप। ये हमारी फर्स्ट हेयर स्टाइल है फ्रेंड्स। अब सेकंड हेयर स्टाइल की तरफ हम चलते हैं और ब्रीड को हम खोल देते हैं और राउंड राउंड करते हैं अपनी दोनों ब्रीड्स को। इससे हम छोटा सा फ्लावर क्रिएट करेंगे। यहाँ हमारा जो फ्लावर है वो कंप्लीट हो गया है। हम इसे दो बॉबी पिन की सहायता से अच्छी तरह से सिक्योर कर देंगे। सिक्योर अच्छी तरह से करिए, क्योंकि ज़्यादा देर तक स्टे कराना है तो हमें अच्छी तरह से पिन हमें सेट करना होगा। और फिर अपनी मनचाही हेयर एक्सेसरीज के साथ इसे डेकोरेट कर दीजिए। यहाँ मैंने गोल्डन फ्लावर लगाया है। आप आगे की साइड जो फ्रेंच बनी हुई है इसमें छोटे छोटे बीड्स भी लगा सकते हैं। बहुत क्यूट लुक लगेगा छोटे बच्चों पर ये। थैंक यू फॉर वॉचिंग।